हेलो लिसनर्स, मैं निधि मंडराल और फिर से आपके सामने एक नई पोइम के साथ। मेरी पोइम का टाइटल है मेरे फूल को भंवरे से मोहब्बत हो गई। एक फूल खिला है मेरे आंगन में, डरा डरा सहमा सा, शर्म का चोगा पहना सा। शायद दुनिया की माया जाल से अभी अनजान है, मेरा फूल मोहब्बत की तलाश में है। एक हवा का झोंका आया, प्यार का तोहफा साथ लाया। एक हवा का झोंका आया, प्यार का तोहफा साथ लाया। पर महसूस कर पाता मेरा फूल उस प्यार को, तभी तेज़ हवा के झोंके ने मेरे फूल को ज़मीन पे दे जा पटका। धड़कन फूल की बंद सी हो गई और दिमाग में भी सन्नाटा सा छा गया। कैसे तैसे करके मेरे फूल ने खुद को उठाया, तभी आसमान से एक बूंद उसके चेहरे पे आया। बूंद बूंद यूं ही आसमान बरसाता चला गया और मेरा फूल उसमें अपने प्यार की तलाश करने लगा। सारी रात यूं ही रिमझिम बारिश होती गई और ये प्यार भी मेरे फूल के लिए एक सज़ा सा बन गया। धड़कन फूल की थमने लगी और सांसें भी रुकने लगी। मौसम में बदलाव आया, रात में रोशनी आई। मौसम में बदलाव आया, रात में रोशनी आई। सूरज की पहली किरण ने मेरे फूल में थोड़ी जान बरसाई। मेरा फूल अब खिलने लगा था और मौसम की तरह मुस्कुराने लगा था, लेकिन शायद अब उसे किसी का इंतज़ार नहीं था। उसे लग रहा था मानो वो प्यार के लिए बना ही नहीं था। उसी घड़ी किसी की गुनगुनाने की आवाज़ आई, मानो ऐसा लग रहा था कोई उल्फत बिखेरते हुए आ रहा हो। देखते ही देखते एक भंवरा मेरे फूल के ऊपर जा बैठा। फूल ने अपनी नज़रें झुकाई, तभी भंवरे ने कुछ बात बताई। भंवरे ने बोला, मैं मिजाज का थोड़ा कच्चा हूँ पर आशिक सच्चा हूँ। चूम कर वो भंवरा मेरे फूल के माथे को और जाकर किसी और फूल पे जा बैठा। ये देखकर मेरा फूल थोड़ा मायूस हो बैठा और ये महताब की रात उसके लिए एक इंतज़ार की रात बन गई। मोहब्बत का सवेरा फिर से हुआ और भंवरे को अपने साथ लेकर आया और भंवरे ने झटपट जा मेरे फूल का माथा चूमा। ये सिलसिला बस यूं ही चलता रहा, दिन रात यूं ही बदलता रहा। अब मेरा फूल थोड़ा मुरझाने लगा था, धरती की तरफ अपनी नज़रें झुकाने लगा था। ना रंग बचा था, ना रूप बचा था। भंवरे का आना जाना भी बहुत कम बचा था। मेरे फूल की एक एक पंखुड़ियाँ ज़मीन में बिखर रही थी, पर तब भी उसमें मुस्कुराने की हिम्मत बची थी। कुदरत का ऐसा खेल मैं अपने आँखों से पहली बार देख रही थी। ऐसी मोहब्बत से मैं पहली बार रूबरू हो रही थी, जिसमें तड़प थी, इंतज़ार था। जिसमें तड़प थी, इंतज़ार था, जो टूट कर भी जुड़ा सा लगता था, जो पराया होकर भी अपना सा लगता था। जिसमें ना खामोशी थी ना ख्वाब था। जिसमें ना खामोशी थी ना ख्वाब था और ना ही एक दूसरे के मोहताज थे। ऐसी मोहब्बत से मैं पहली बार रूबरू हो रही थी। थैंक यू सो मच लिसनर्स। एंड काफ़ी लंबे समय के बाद मैं फिर से आई हूँ वापस, और शायद अब कंटिन्यूटी में डालती रहूँगी। एंड सो सॉरी कि इतना लंबा ब्रेक लिया मैंने। एंड प्लीज़ कमेंट में बताना कि आपको ये पोएम, आपको ये स्टोरी छोटी सी कैसी लगी और क्या मैं इम्प्रूव कर सकती हूँ, प्लीज़ वो भी बताना। थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग। बाय।